अरे बाबू आम खा रहा है क्या? क्या हालत कर दिया तूने, पूरा पतड़ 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 कर दिया। क्या हालत कर दी बाबू तूने, आम की भी और अपनी भी है। एकदम ये लतड़ पतड़ सारा रस टपका दिया अपने पजामे में। खा तो ले उसे। क्या कर रहा है? खा ले बाबू, खा ले, आम को खा ले। खा ले बाबू।